हेलो एवरीवन, कैसे हो? वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको कुछ शादी में कुछ डांस इस तरीके से हो रहा है, तो आप देख ही रहे होंगे कि इसके बाद हम आपको और भी दिखाने वाले हैं, जो अभी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें प्लीज़ करके, आपसे रिक्वेस्ट है। अच्छी लगे तो कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमें बहुत बड़ी हिम्मत देता है। यहाँ पे शादी के लिए स्टॉल लगा हुआ है, जहाँ पे अभी जलेबी बन रही है। तो सभी शादी में आए हैं लोग, तो यहाँ से जलेबी खाने का पूरा आनंद ले रहे हैं। और आप देख ही रहे होंगे कि किस प्रकार से गर्म गर्म जलेबी अभी बन रही है यहाँ पे। ये मेरे भाई साहब जी हैं, बड़े भाई साहब। अभी हम यहाँ से विदा ले रहे हैं और निकलते हैं रास्ते की तरफ, अपने रास्ते की तरफ और चलते हैं। देखते हैं रास्ते में कैसा व्यू मिलेगा, वो भी आपको देखने को मिलेगा। कोशिश हमारी यही रहेगी आपको नए अच्छे से अच्छा वीडियो दिखाएं। कमेंट कमेंट भी नहीं भाई। इस गांव का नाम थनोगी है, जहाँ पे आज शादी थी। यहाँ पे हमने शादी देख ली, अब हम वापसी की ओर जा रहे हैं। अभी हम दिखा रहे हैं आपको थ्वारी गांव, जो अपने आप में बहुत ही शानदार ब्यूटीफुल प्लेस पे दर्शाता है। ये देख रहे होंगे आप इस टाइम थ्वारी गांव, जो थ्वारी गांव है, यहाँ पे बहुत सारे एप्पल के पेड़ भी लगे हुए हैं। अभी हम पहुंचने वाले हैं बनोगी गांव में। ये घर आपको दिखा रहे हैं, देखो कितना शानदार ब्यूटीफुल घर बना हुआ है। ये देख सकते हो आप बनोगी गांव, बहुत ही प्यारा गांव है। यहाँ पे भी बहुत अच्छे अच्छे घर बने हुए हैं यहाँ पे भी। अभी हम सफ़र में है, अभी जाना है बहुत दूर। ये देख सकते हैं इसी रोड से पैदल यात्रा आज, क्योंकि यहाँ से गाड़ी जाना मुश्किल है। ऊपर स्नोफॉल है, गिरा हुआ, तो वहाँ से गाड़ी चढ़ना बड़ा मुश्किल है। ये देख सकते हैं अभी हम के नाम से जाना जाता है गांव। ये देख लो। ये है हमारे यहाँ पे सेब का बगीचा है, जो आप देख रहे हैं अभी। ये पूरा एरिया जो भी दिखा रहा हूँ मैं आपको, टोटल एरिया सेब ही लगे हुए हैं। ये देख सकते हो आप, ये देख सकते हो आप, बहुत सारे सेब है। यहाँ से ऊपर को भी है, देखिए आप। तो पेंट करने से पेड़ों में बीमारी का डर ख़त्म हो जाता है। बहुत ज़्यादा मेहनत होती है आजकल। कटिंग होगी, पेंट होगा, उसके बाद इसके नीचे अभी तौलिया बनेंगे। ये बर्फ़ में खेल रहे हैं, बर्फ़ में अपना नाम लिख रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये नाम लिख लिया। एसी, एसी का मतलब होता है एक सीमेंट भी है, पर एसी का मतलब हमारी तरफ से अन्न और चेतन, ऐसा है। अच्छा जी, आप क्या बताना चाहते हैं हमारे यूट्यूब फैमिली वालों को, जो क्या सपोर्ट करना चाहते हैं? आज थोड़े थके हुए, आज कुछ नहीं बताना चाहते हैं। हम शादी पे गए थे, आज मेरे अच्छा, मामा जी की बेटे की शादी थी। तो सुबह से यहाँ थोड़ा पैदल पैदल चलने को, रोड ख़राब है और बर्फ़ गिरी है, तब ऐसा तो रोड है। तब हम शादी में गए थे और अच्छा, अभी वापस जा रहे हैं। और हमारे एक छोटा सा बच्चा है, बेटा, उसका नाम प्रिंस ठाकुर है। उसको हमने अपने ननिहाल में छोड़ा है, इसलिए अंधेरा हो रहा है, हमें थोड़ी जल्दी जल्दी जाना चाहिए। तो हम इस वक्त कुछ
कुछ नहीं बताना चाहते। तो फिर जब नेक्स्ट कुछ वीडियो बनाते तो उसमें कुछ और बताएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका कमेंट यार हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी पैदा कर देता है। क्योंकि आपके कमेंट पे हम बहुत ज़्यादा वेट करते हैं कि आपका कमेंट आएगा और हमें सुझाव मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।